Good morning, students. Today I will teach you sound of vowel. Sound of vowel. अच्छा बताइए, कल मैंने आपको क्या पढ़ाया था? कल मैंने आपको साउंड ऑफ वॉवेल ए एंड ई पढ़ाए थे। तो आज मैं आपको कौन सा साउंड ऑफ वॉवेल पढ़ाऊंगी? आई और ओ। ओके बेटा, याद रखा करो आप लोग। तो टुडे आई विल टीच यू साउंड ऑफ वॉवेल आई एंड ओ। बेटा कल आपने साउंड ऑफ वॉवेल ए पढ़ा था और ई पढ़ा था। आपने क्या रीड किया था उसमें? BAT बैट, RAT बैट, MAT बैट, HAT बैट। और आपने साउंड ऑफ वॉवेल ई के भी वर्ड्स रीड किए थे। BEE, TREE, ट्री, SEAC, है ना, HEE। आज मैं आपको बताऊंगी साउंड ऑफ वॉवेल आई एंड ओ। सबसे पहले बेटा हम हिंदी में आप क्या करेंगे? साउंड ऑफ वॉवेल, वॉवेल, साउंड ऑफ वॉवेल आई ओ। ओके बेटा, तो यहाँ पे मैंने हेडिंग भी कर ली है साउंड ऑफ वॉवेल आई एंड ओ। यहाँ पे हम इनको वैसे 2 पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। कल हमने इनको 2 पार्ट्स में डिवाइड किया था। इस साइड हम राइट करेंगे कौन से, मालूम है आपको? इस साइड हम आई वॉवेल राइट करेंगे। कौन सा राइट करेंगे बेटा? आई वॉवेल। और इस साइड हम क्या राइट करेंगे? ओ वॉवेल। ओके, तो ऐसे कर देंगे ना तो आपको समझ में अच्छे से आएगा। तो बेटा, तो मैंने यहाँ पे साउंड ऑफ वॉवेल आई राइट किया और यहाँ पे ओ। अब हमें क्या करना है? इनके वर्ड्स राइट करने हैं। ओके बेटा, सबसे पहले हम यहाँ पे राइट करेंगे BIG। बेटा हमने क्या राइट किया है यहाँ पे? BIG, बिग। बिग मीन्स जल्दी बताइए, बिग मीन्स क्या होगा बेटा? बिग मीन्स बड़ा होगा। ओके, फिर हम राइट करेंगे LIPS। यहाँ पे मैंने राइट किया LIPS, लिप्स। लिप्स मीन्स होंठ होते हैं। ओके, लिप्स मीन्स क्या होते हैं बेटा? होंठ होते हैं। नेक्स्ट हम राइट करेंगे यहाँ पे KID। KID क्या होगा बेटा? किड। किड मीन्स क्या होता है? किड मीन्स होता है बकरी का बच्चा। क्या होता है? बकरी का बच्चा होता है। देखा है सबने? छोटा सा होता है। ठीक है, उसके बाद हम राइट करेंगे यहाँ पे नेक्स्ट वर्ड है PIN। नेक्स्ट वर्ड हम राइट करेंगे PIN, पिन। बेटा पिन मीन्स क्या होता है? जो छोटी छोटी पिन्स होती हैं, हम पेपर रैप करने के लिए उनको लगाते हैं, डेकोरेशन के लिए भी लगाते हैं। तो यहाँ पे हमने राइट किया है पिन। हम इनको रीड करेंगे एक बार। कैसे? हाउ टू रीड? ओके, लेट्स स्टार्ट। मेरे साथ आप लोग भी रीड करेंगे। BIG, बिग। आई के साइड में नीचे यहाँ पे मैंने अंडरलाइन कर दिया। क्यों? क्योंकि आपको हाईलाइट होता रहेगा, आपको पता चलेगा कि मैंने यहाँ पे आई का यूज किया है। फिर है LIPS, लिप्स। लिप्स मीन्स होंठ। KID, किड।
किड मीन्स बकरी का बच्चा, PIN पिन। ओके, बताइए कितने मैंने यहाँ पे वर्ड्स राइट किए हैं? 1 2 3 4 राइट किए हैं। अब हम क्या करेंगे? साउंड और वॉवेल ओ पे आएंगे। तो अब हम कौन से वर्ड राइट करेंगे? अब हम राइट करेंगे साउंड और वॉवेल ओ के वर्ड। कैसे राइट करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। यहाँ हम राइट करेंगे H HOT क्या होता है बेटा? HOT होता है हॉट। हॉट मीन्स गरम। ओके, SON क्या होगा बेटा? सन। सन होगा। सन मीन्स क्या होता है बेटा? एक होता है SUN सन, वो सन मीन्स सूरज होता है, और ये जो सन है ये होता है बेटा। क्या होता है बेटा? बेटे के लिए यूज होता है। ओके, अब हम यहाँ पे राइट करेंगे DOG। ये तो सभी को मालूम है कि नहीं मालूम है? DOG डॉग। डॉग मीन्स क्या होता है बेटा? डॉग मीन्स कुत्ता। ठीक है, डॉग को हम पालते हैं। क्यों पालते हैं? क्योंकि डॉग जो है हमारे घर की देखभाल करता है जब हम घर पे नहीं होते हैं, इसलिए यहाँ पे राइट किया है DOG डॉग। नेक्स्ट हम राइट करेंगे यहाँ पे BOX। नेक्स्ट वर्ड हमने राइट किया है यहाँ पे BOX बॉक्स। बेटा इस तरह से हमने यहाँ पे वर्ड्स राइट किए हैं। एक बार फिर से मैं रीड कर रही हूँ। HOT हॉट, SON सन, DOG डॉग, BOX बॉक्स। बेटा साउंड ऑफ वॉवेल I and O का यूज वॉवेल है नहीं, तो हमने किसके साथ किया है? कॉन्सोनेंट के साथ किया है। आपके बेटा हाउ मेनी वॉवेल? अच्छा मुझे सब पहले ये बताइए वॉवेल कितने होते हैं? हाउ मेनी वॉवेल्स? देयर आर 5 वॉवेल्स, AIOU। तो बेटा हमने यहाँ पे राइट किया है साउंड ऑफ वॉवेल I के सारे वर्ड्स राइट किए, फिर ओके। एक बार हमको फिर से रीड करेंगे। ओके, लुक एट द ब्लैक बोर्ड ऑल ऑफ यू। BIG बिग। क्या राइट किया हमने बेटा यहाँ पे? BIG बिग। LIPS क्या होगा? लिप्स। KID किड। क्या राइट किया हमने यहाँ पे? किड। उसके बाद है PIN पिन। ओके बेटा, नेक्स्ट हम आएंगे साउंड ऑफ वॉवेल ओ पे। HOT हॉट, SON सन, DOG डॉग, BOX बॉक्स। वंस अगेन रीड करते हैं वैसे। BIG बिग। अच्छा आपको मालूम मैंने I के नीचे अंडरलाइन क्यों किया है? क्योंकि I वॉवेल है। आपको मालूम पड़ जाएगा कि तुरंत I क्या है? हमारा वॉवेल है। तो I के जस्ट नीचे मैंने जस्ट बिलो में क्या कर दिया है? यहाँ पे अंडरलाइन कर दिया है। अंडरलाइन करने से आपको मालूम रहेगा कि मैम ने यहाँ पे वॉवेल ऑफ I का यूज बताया है। ओके, रीड करते हैं वंस अगेन। BIG बिग, LIPS लिप्स, KID किड, PIN पिन, HOT हॉट। आपको मालूम मैंने O के जस्ट बिलो क्यों अंडरलाइन किया है? क्योंकि इसमें भी आपको मालूम पड़ेगा कि O हमारा क्या है? वॉवेल है, इसलिए हमने यहाँ पे क्या कर दिया है बेटा? अंडरलाइन कर दिया है, हाईलाइट कर दिया, उसको दिखा दिया है। वो दूर से आपको देख के समझ में आ जाएगा कि ये हमारा वॉवेल O है। ओके, रीड करते हैं। HOT हॉट, SON सन, DOG डॉग, BOX बॉक्स। बेटा सभी लोगों को ये वर्ड अपनी नोटबुक में नीट एंड क्लीन हैंड राइटिंग के साथ राइट भी करना है और लर्न भी करना है। ओके बेटा,
बेटा प्लीज आप सभी लोग वर्क वीडियो देखकर कंप्लीट करेंगे। बेटा वीडियो हम आपके लिए बनाते हैं और अगर आप भी वीडियो देख के वर्क कंप्लीट नहीं करेंगे तो कैसे काम चलेगा। सभी बच्चों को वीडियो देख के वर्क करना है। इफ यू एनी डाउट तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूँगी। ओके स्टूडेंट्स, अगर कुछ समझ में ना आए तो आप मुझे जरूर पूछिएगा, मैं आपको फिर से बता दूँगी। ओके क्लास, थैंक यू।